تاثر میرے کچھ چینلز پہ دیکھا کہ بڑی ٹف ٹاکنگ ہوئی, کہ ڈو مور کا مطالبہ ہوا, اس کے برعکس ولنگنس ٹو موو فارورڈ کا ایک پیغام ملا. میں نے ان سے یہ بھی کہا اور انہوں نے اتفاق کیا کہ اس بلیم اور شیم گیم سے کچھ حاصل نہیں ہوتا. ہمارے آرمی چیف جنرل باجوا, ڈی جی آئی ایس آئی جنرل نوید مختار صاحب, جنرل جوزف ڈنفورڈ, ہم نے مل بیٹھ کر تبادلہ خیال کیا. آج کی اس مشترکہ نشست سے بڑا واضح پیغام گیا کہ ہم سب ایک پیج پر ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم, میں ہوں جاسمین منظور اینڈ ویلکم ٹو دا شو. ناظرین, آج سب سے بڑی خبر تو یہی ہے کہ نئی حکومت کے لیے آج یہ ایک پہلا فورن وزٹ تھا, اور اس میں مائیک پومپیو اور ان کے ساتھ جنرل ڈنفورڈ جو ہیں وہ پاکستان تشریف لائے. وزیر اعظم ہاؤس میں وزیر اعظم کے ساتھ ملاقات ہوئی, جس میں کہ شاہ محمود قریشی فورن منسٹر اور اس کے ساتھ ساتھ چیف آف دی آرمی اسٹاف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب, ڈی جی آئی ایس آئی بھی موجود تھے, اور جو فورن سیکرٹری ہیں وہ بھی موجود تھی. ایکسکلوسیو میٹنگ ہوئی 30 منٹس تک, اور اس کے بعد ایک اعلامیہ بھی جاری کیا گیا, لیکن جو فوکل پوائنٹ رہا وہ یہی رہا کہ اب جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ پاکستان کا اتنا نہیں ہے, اصل جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ افغانستان کا ہے. یعنی کہ امریکہ افغانستان میں سالوں سے یہ جنگ لڑ رہا ہے جو وہ جیت نہیں پا رہا, اور جو افغان حکومت ہے وہ تقریباً 60% افغانستان آلموسٹ اس کے ہاتھ سے جا چکا ہے. یعنی کہ ریسنٹلی آپ کو یاد ہوگا کابل پہ جو حملہ ہوا تھا پارلیمنٹ ہاؤس سے, بلکہ عید ہو رہی تھی جب حملہ ہوا تھا, جس میں اشرف غنی صاحب بچ گئے تھے. تو جو پورا ایک نیٹ ورک ہے طالبان کا یا وہاں کے جو لینڈ لارڈز ہیں افغانستان پہ, وہ پوری طرح قابض ہیں. اب امریکہ یہ چاہتا ہے کہ موونگ فارورڈ وہ یہ کہتا تو ہے پاکستان کو کہ پاکستان شوڈ ڈو مور, لیکن پاکستان اس سے زیادہ اور کیا کر سکتا ہے؟ پاکستان کین ناٹ گیٹ انوالوڈ ان اے فورن وار. یس, پاکستان سے وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان ایک ثالثی کا کردار ادا کرے, شاید اس لیے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان جو دو نیبرز ہیں اس میں ایک تو کامنالٹی یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے دونوں دہشت گردی کا شکار رہے. ہم نے بہت ساری قربانیاں دے کر دہشت گردی کے اس نیٹ ورک سے اپنی جان چھڑائی ہے, لیکن امریکہ یہ کہتا ہے کہ ان کو یہ محسوس ہوتا ہے, اور افغانستان کی حکومت یہ شکایت لگاتی ہے کہ پاکستان کے اندر جو حقانی نیٹ ورک بہت زیادہ افغان حکومت اور نیٹو افواج پہ حملے کرتا ہے, وہ شاید پاکستان میں سیف ہیونز ان کو دی جاتی ہے, جبکہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. پاکستان کی حکومت میں یہ پہلی دفعہ ہوا ہے آج کہ افواج پاکستان اور حکومت پاکستان نہ صرف دونوں ایک پیج پر تھی, بلکہ دونوں نے دو ٹوک ایک ہی بات کی کہ پاکستان کین ناٹ ڈو مور, وی ہیو ٹو موو فارورڈ ناؤ. پیسوں کی کوئی بات نہیں کی, کوالیشن سپورٹ فنڈ آج سے نہیں سالوں سے رکا ہوا ہے, دیٹس فائن, پاکستان الحمدللہ کین مینج. فیکٹ آف دا میٹر از کہ اب ہم نے عزت کی بنیاد پر اور برابری کی بنیاد پر رشتے کو لے کر آگے چلنا ہے. جیسے کہ یو ایس اے کے بڑے مفادات ہیں بھارت میں, اور اس کے بعد وہ ڈائریکٹ انڈیا گئے ہیں, اسی طرح ان کے اس خطے میں بھی بہت زیادہ مفاد ہے, لیکن پاکستان یہ افورڈ نہیں کر سکتا. اور اس میٹنگ کے دوران واضح طور پہ بتایا گیا کہ اگر ہمارا انڈین بارڈر ہاٹ رہے گا, یعنی کہ وہاں پر گولہ بارود ہوتا رہے گا بھارت کی طرف سے, اشتعال انگیزی ہوتی رہے گی بھارت کی طرف سے, کشمیر ایک کنٹینشس ایشو ہے جو ریزالو نہیں ہو پا رہا, ڈیم سے وہ ہمارا پانی بند کرنا چاہ رہے ہیں, تو پھر افغانستان کے اندر جو جنگ لڑی جا رہی ہے اس بارڈر کو کنسیل کرنا اور وہاں پر پوری طرح افواج کا کو ڈپلوائے کرنا بھی پاکستان کے لیے ممکن نہیں. بہرحال ایک سب سے اہم بات تو یہ ہے کہ پاکستان ثالثی کا رول ادا کرے. کس کے درمیان پاکستان ثالثی کا رول ادا کرے؟ افغانستان میں بیٹھے طالبان اور امریکہ کے, یعنی کہ امریکہ اب طالبان کے ساتھ ڈائریکٹ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے, لیکن اس میں صرف ایک مسئلہ ہے, مسئلہ یہ ہے کہ افغان حکومت چاہتی ہے یہ ڈائیلاگ ان کے تھرو ہو. پاکستان اس میں کیا رول پلے کرے گا, اور آج کی اس ملاقات کو باقی ہمارے امپورٹنٹ گیسٹ نے کیسے دیکھا, بات کریں گے اس پر بھی اور کچھ اور اہم ایشوز جو کابینہ نے آج بڑے اہم فیصلے کیے. رائٹ آفٹر دس بریک. ویلکم بیک ناظرین, آج ہمیں نجیب ہارون صاحب نے جوائن کیا ہے. آپ ممبر ہیں, آپ نیشنل اسمبلی کے سینئر رہنما ہیں تحریک انصاف کے, اور آپ جو 1996 میں تحریک انصاف کا کارواں
शुरू हुआ था खान साहब के साथ जब एक दो लोग थे तो आप उनमें से एक थे. ही वॉज द फर्स्ट सीईसी मेंबर इन दैट पॉइंट इन टाइम. बहुत बहुत शुक्रिया. तो आपको तो नया पाकिस्तान के लिए बड़ी लंबी जद्दोजहद करनी पड़ी है. ख्वाब पूरा हुआ है. बट यू मेड इट. सो मोस्ट वेलकम नजीब साहब. मेजर जनरल रिटायर्ड एजाज अवान साहब ने हमें ज्वाइन किया, वेरी सीनियर एनालिस्ट. तो उनसे दिफाई अमूर पर जो आज बातचीत हुई होगी उस पर उनका तजिया लेंगे. एंड रुमीना खुर्शीद आलम साहबा, मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली, पीएमएलएन से आपका ताल्लुक है. थैंक यू रुमीना फॉर ज्वाइनिंग अस. अस्सलाम वालेकुम. मेरे ख्याल से जल साहब, लेट्स टेक योर एनालिसिस फर्स्ट. मुझे ये बताइएगा कि क्या दो टोक पैगाम आया और क्या दो टोक पैगाम का क्या जवाब दिया गया? थैंक यू जस्मीन. मैं समझता हूं कि ये विजिट चूंकि पहला विजिट था माइक पोम्पियो का पाकिस्तान का, और मौजूदा हुकूमत जो पीटीआई एस्टैब्लिशमेंट है इनके साथ भी उनका पहला इंटरेक्शन था. तो जिस तरीके से ये विजिट हुआ, रिसेप्शन से लेके विजिट तक, और फिर जो जिस तरह रिपोर्ट्स आ रही हैं, जिस तरह शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा, और फिर जिस तरह आर्मी चीफ से मुलाकात हुई, आई थिंक इट्स अ गुड बिगिनिंग. दे हैव हैड द फील. अमेरिकन्स को एक नई हुकूमत का, नई लीडरशिप का, और एक जो जिसे कहते हैं यूनाइटेड थिंकिंग जो है, या सिंगल पेज थिंकिंग जो है, उसका अंदाजा उन्हें हो गया है कि पाकिस्तान की हुकूमत एस्टैब्लिशमेंट एंड एवरीवन इज ऑन वन पेज एंड दिस इज हाउ दे वुड बी डीलिंग विद अस इन फ्यूचर. तो उस एतबार से तो ये एक अच्छा विजिट है, लेकिन हम इसे कोई मेक और ब्रेक विजिट नहीं कह सकते. हम ये नहीं कह सकते कि अब नेक्स्ट रिलेशनशिप में कोई बहुत बड़ी चेंज आने वाली है, क्योंकि रीजनल रियलिटीज चेंज नहीं हुए हैं. सिचुएशन वैसी की वैसी ही है. अफगानिस्तान में जो उनकी डिफिकल्टीज हैं अमेरिका की, वो उसी तरह हैं. पाकिस्तान की एक जो अहमियत है इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट में एज अ पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन, वो अपनी जगह पे मुस्तहकम है और कायम है. तो अब देखना ये है कि वो आगे इस रिलेशनशिप को लेकर कैसे चलते हैं. आई वुड से सो फार सो गुड, द फर्स्ट विजिट हैज हैपेंड. अब इंडिया में वो क्या कहते हैं? जी हाँ, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. लेकिन वो बहरहाल इंडिया में जो भी कहेंगे दैट इज फॉर द इंडियन ऑडियंस. तो आपको पता है कि कभी कभी डिप्लोमेसी में ये बातें करनी पड़ती हैं. मोदी साहब जो है वो जहर उगल कर आए अफगानिस्तान में और तशरीफ ले आए पाकिस्तान में. तो मैं आपसे खाली ये पूछना चाहती हूँ, ओवर एंड अबव जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है, ये जो विजिट था इसमें ज्यादा फोकस अफगानिस्तान का पीस था. उसमें वो चाहते हैं पाकिस्तान एक सालिसी का किरदार अदा करे. क्या पाकिस्तान इस चीज में एम्ब्रॉयल होने के लिए तैयार है? क्योंकि पाकिस्तान में हमारे चीफ, हमारे प्राइम मिनिस्टर सब ये कह चुके हैं कि अगर अफगानिस्तान में अमन होगा तो पाकिस्तान में भी पायदार अमन होगा. देखिए, इसमें तीन चीजें सामने आई हैं जैस्मीन. पहली बात यह है कि पाकिस्तान ने एक बहुत अच्छा तासुर दिया उनको, जो हुसैन अकानी की एक कॉइन टर्म है ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप. तो इन्होंने उनको बताया कि दिस इज नॉट ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप. इन्होंने जो एड रोकी गई है, कॉलिशन सपोर्ट फंड, उसका जिक्र नहीं किया. और किसी किस्म की ट्रेनिंग एड जो उन्होंने हमारी रोकी है उसका जिक्र ना करके इन्होंने उनको एक तासुर दिया है कि दिस इज नॉट ट्रांजैक्शनल, ये एक प्रिंसिपल बेस्ड रिलेशनशिप है. और अगर वो है अमन हासिल करने की ख्वाहिश है तो अफगानिस्तान के अमन में जितना अमेरिका इंटरेस्टेड है इतने हम भी इंटरेस्टेड हैं. इसमें आपका भी फायदा है, रीजन का भी, और खुद पाकिस्तान का फायदा है. ये मैसेज उन्होंने उनको कामयाबी से दिया है. लेकिन जो अगली बात आप कह रही हैं कि रोल पाकिस्तान उस अमन में जो वो हमें कह रहे हैं, मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान कोई बहुत क्लीदी रोल प्ले कर सकता है. उसकी दो वजूहत हैं. एक ये है कि अभी तक ये CIA के चीफ भी रहे हैं, लेकिन अभी तक अमेरिका उस माजी में रह रहा है या जानबूझ के रहना चाहता है, और वो समझते हैं कि पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज की और पाकिस्तान एस्टैब्लिशमेंट की अफगान जो मुजाहिदीन है उनके साथ वही अंडरस्टैंडिंग या लेवरेज है जो 80s में हुआ करता था. तो अब ऐसी बात नहीं है, ये हम बारहा उन्हें बावर करा चुके हैं. फिर उस दूसरी बात ये है कि पाकिस्तान सालसी का किरदार किस बेस पे अदा करेगा. कौन सी चीज है जो अमेरिका खुद उनको नहीं दे सकता और पाकिस्तान दिलवा सकता है? ऐसी कोई बात नहीं है. फिर वो कतर में खुद इनके साथ डायरेक्ट टॉक्स में इन्वॉल्व रहते हैं, जो उनका ऑफिसर डायलॉग करते रहते हैं. लेकिन वो रीजनल कंट्रीज को अगर माइनस करके कोई सोल्यूशन तलाश करना चाहते हैं तो मुझे नहीं लगता कि अमेरिका की कोई बड़ी कामयाबी होगी. बिल्कुल, दैट्स ट्रू. नजीब हारून साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट विजिट था और बड़ी खुशसुबली से. अच्छा, दो तीन चीजें मैंने नोट की.
जो हम प्रीवियसली भी नोट करते रहे, एक ये जो बात जनरल साहब ने की है ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। देखिए हमेशा जो फॉरेन आपके कंट्रीज होती हैं या जो जिनकी ये आपको भी जाहिर है इतना अरसा हो गया आप ही सारे मामला देखते रहे, जब डिवाइड एंड रूल का मामला आता है ना वो ये देखना चाहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट ज्यादा पावरफुल है या जो प्राइम मिनिस्टर हाउस है वो ज्यादा पावरफुल है। अच्छा दूसरा वो ये देखना चाहते हैं कि वो किस तरह दोनों के दरमियान रिफ्ट डाल सकते हैं इन मामलात पर, फॉरेन ऑफिस से रिलेटेड मामलात पर। तो अगर अब उनको यह मैसेज गया कि बोथ द पार्टीज आर यूनाइटेड एंड बोथ पार्टीज वांट वन सोल्यूशन, इससे कितना बड़ा फर्क पड़ेगा। देखिए मैं सबसे पहले तो पूरी पाकिस्तानी कौम को अमूमी तौर पे और पाकिस्तानी फौज को खसूसी तौर के ऊपर ये मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि जिस इज्जत, जिस वक़ार और जिस मुकाम का हकदार पाकिस्तानी कौम है, तो अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान साहब एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने आज की मीटिंग में उसी वक़ार के साथ और उसी मकाम के साथ मामलात को हैंडल किया। बिल्कुल ये पहला कदम है, लेकिन सबसे पहली चीज़ जो कौम के लिए होती है, किसी भी कौम के लिए, कि हम अपनी इज्जत करें, और अगर किसी एक की इज्जत होनी है तो वो हमारी होनी है, फिर सबकी होनी है, और हमें बड़े मुल्क, छोटे मुल्क, सुपर पावर, ये सारा लिहाज मद्देनजर रखना है। हम ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान किसी से लड़ना चाहता है, लेकिन इज्जत और सॉवरेंटी जिसको कहते हैं कि जब किसी चीज के साथ टेबल पे बैठे तो वो वाला रवैये जो होने चाहिए वो ये नहीं डिक्टेशन के नहीं होने चाहिए, कॉम्प्रोमाइजेस हो सकते हैं, गिव एंड टेक हो सकती है। तो ये अब 70 साल के बाद, बल्कि 71 साल के बाद, ये बहुत बड़ा एजाज है पाकिस्तानी कौम के लिए, नए पाकिस्तान में दाखिले के लिए, कि पाकिस्तान अपनी इज्जत करवाएगा। अच्छा इज्जत करवाने के लिए एक और चीज भी होनी चाहिए ना, दामन साफ होना चाहिए। अच्छा ये वेस्टेड इंटरेस्ट अगर आपके दूसरे ममालिक में, जब आपके असासे बाहर होंगे, जब आपके तमाम मामलात बाहर होंगे, आपने अपनी बकिया जिंदगी वहां प्लान की हुई होगी, तो आप उनकी आंखों में आंखें डाल के नहीं देख सकते। जब आपके पास उनके सारे राज होंगे, सारी दौलत वहां पर लगी हुई होगी, तो ये इमरान खान इस कौम का वो लीडर, अल्लाह की मेहरबानी से प्राइम मिनिस्टर की, जिसने दावा किया हुआ है, और इमरान खान साहब कोई छुपने छुपाने वाली तो चीज़ नहीं है कि उनका ना कोई बाहर बैंक अकाउंट है, ना कोई बाहर असासा है। तो अब ये कौम में वो लोग फ्री ऑफ ऑल दीज गिल्टी बर्डन्स, और हमने ये देखा कि उनका जिस तरह वो मिले, आई मीन लाइक इन अ सिंपल मीटिंग रूम, कोई लेविश वहां पर तैयारियां नहीं थी, कोई हाई फाई जूसेस और मिनरल वाटर बॉटल्स की, ये सेम हम तीसरी दुनिया का वो मुल्क हैं जी जो कर्जदार है, जहाँ जो बच्चा पैदा हो रहा है वो 1.25 लाख, वो आगे चल के हम उस पर मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ, ये अय्याशी, आप ये फुटेज देख सकते हैं, इट्स सो क्लीन दिस फुटेज, मतलब तीन लोगों ने उनको रिसीव किया, ये वही छोटा कमरा है, इसके सामने वाले ड्रॉइंग रूम में उस दिन हमने सहाफियों ने वजीर आजम से मुलाकात की थी, कोई लेविश इंतजाम नहीं है, सिर्फ पानी की एक बोतल रखी गई है, और उसके अलावा वजीर आजम ने सबसे ज्यादा जो आज हमें खुश किया वो ये कि अपने कौमी लिबास में पहनते ही, वैसे वो शलवार कमीज है, तो उसके साथ वो जब एंटर हुए तो ये बड़ी अच्छी बात थी। रोमीना साहब, ऑपोजिशन में रहते हुए आप लोगों ने आज इसको किस तरह देखा, और आपकी तवक्कुआत के हवाले से क्या नई हुकूमत ने अच्छा जवाब दिया अमरीका को? सबसे पहले थैंक यू वेरी मच जैस्मिन फॉर इनवाइटिंग ऑन द शो। देखिए बात यह है कि ऑपोजिशन हो या गवर्नमेंट हो, हम सब पाकिस्तानी हैं और पाकिस्तान हमारा मुल्क है, और मेरे ख्याल में जो चीज भी खुशाइन होगी उसके लिए तमाम लोग जो है उसको वेलकम भी करेंगे। और जहां तक अमेरिका की बात है, अगर हम उसकी आंखों में आंखें डाल के बात करें या उस एक सेम पेज के ऊपर हम लोग जो है बात करें, तो ये मुल्क की तरफ से, सबकी तरफ से कंबाइन एक मैसेज है। डेफिनेटली वहां पर टेबल पे बैठ के ये मैसेज नहीं है कि गवर्नमेंट है या ऑपोजिशन है, तो वो अफवाज भी पाकिस्तान के, ये वो फौज है जिसने पूरी दुनिया में सबसे बेहतरीन फौज है, जिसने अपने, हम लोग सब जानते हैं कि 70,000 से जायद लोग जो है वो शहीद हो चुके हैं, और ये वाहिद वही फौज है जिसने इन चीजों को काउंटर किया, ना सिर्फ काउंटर बल्कि इनको डीपली जाकर जो है वो किया, और तो खुद अमेरिका से भी मुकाबला नहीं हो सका, क्योंकि दुनिया में वाहिद मुल्क है जिसकी स्ट्रेटेजिकली वैल्यू देखें तो इसका कोई दुश्मन नहीं है, ये खुद ही अपने 71 से ज्यादा, मेरे ख्याल में जनरल साहब शायद इस बात से इत्तेफाक भी करें, प्लीज करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, कि 71 से ज्यादा लोग जो है उसको वो अपना दुश्मन बना चुका है, जिनके साथ वो लड़ाई झगड़े में तैयार रहता है। मैं समझती हूँ बहुत खुश आई। और जहां तक इंडिया के मैसेज की बात है, तो मेरे ख्याल में डेफिनेटली ये बहुत क्लियर स्टांस है कि हम डिक्टेशन लेना नहीं चाहते और ना ही इंशाल्लाह। अच्छा रुमीना एक बात बताइए कि जो प्रीवियस गवर्नमेंट थी, जो आप लोगों की जब हुकूमत थी, तो तब भी इसी किस्म के प्रेशर्स आते थे, तो आप लोगों का क्या जवाब होता था, क्यों ये महसूस होता था कि आपके और
फौज के दरमियान एक रिफ्ट है फॉरेन पॉलिसी के मैटर्स से रिलेटेड? देखिए, मेरे ख्याल में बहुत सारी चीजें जो सी हैं तब में और अब में फर्क भी है जैस्मिन। हम इनसे मुनकर नहीं हो सकते कि तब हालात किस तरह के थे, अब हालात किस तरह के हैं। बहुत सारी चीजों में अगर हम पास्ट की चीजों को रिवाइज करते जाएंगे या ये कहते जाएंगे कि पास्ट में ये हुआ तो मेरे ख्याल में नाउ इट्स अ टाइम टू लुक फॉरवर्ड और हमें देखना, और ऐसा नहीं प्रेशर आते रहे, उनको बहुत अच्छे तरीके के साथ फेस भी किया गया। हाँ, लेकिन तब हालात और अब के हालात में बहुत ज्यादा फर्क है। ओके, तो रोमीना साहिबा एक बात बताइएगा, आई जस्ट वॉन्ट टू पॉइंट आउट दिस क्वेश्चन, क्या आप ये समझती हैं कि जो लास्ट जो डॉन लीक्स का मामला जब खराब हुआ था उसके बाद पाकिस्तान ज्यादा निशाने पर आया और फिर पाकिस्तान की जग हसाई ज्यादा हुई पूरी दुनिया में जब ये कहा कि सिविल गवर्नमेंट तो चाहती है लेकिन ये फौजी नहीं चाहते इनको, टेररिस्ट को मारना और उनको पनाहगाहें देते? जी, सबसे पहली बात तो ये जैस्मिन, मैं इसमें एक बात जो बड़े क्लियर कहना चाहूंगी कि बहुत सारी चीजें जो हम सब जानते हैं कि वो अदालत में भी हैं, बहुत सारे केसेस इस तरह से भी हैं, लेकिन मैं नहीं समझती कि पाकिस्तान में ऐसे कभी भी रहा हो। ठीक है, पॉलिटिकल डिफरेंसेस जरूर होते हैं और हर जमात के भी होते आए हैं, कोई बड़ी अचंभे की बात नहीं कि सिर्फ हमारे, जग हसाई में बहुत सारी चीजें और भी हुई हैं, लेकिन कहने का मकसद यह है कि पाकिस्तान में जो जिस तरह से चीजों को या पाक अफवाज ने हमेशा या गवर्नमेंट्स ने हमेशा मिलकर जिन चीजों पर स्टैंड नेशनल इशूज पे लिया है वहां पर लिया गया, लेकिन मैं समझती हूँ कि बहुत सारी चीजें हमारे अपने हाथ में भी होती हैं, चाहे वो मीडिया का फोरम हो, चाहे वो नेशनल फोरम हो या कहीं पर भी बात करने का हो कि हम किस तरह चीजों को लेते हैं। आप देखिए, आप ये नहीं कह सकते कि अमेरिका या इंग्लैंड या दूसरे ममालिक में ऐसी चीजें नहीं होती, होती हैं, लेकिन वहां पर बहुत सारी चीजें जो हैं वो इक्वल पे, और अभी मेरे ख्याल में पाकिस्तान को अगर हम देखें तो जमहूरियत के लेवल पे आते हुए ये इसका तीसरा टेन्योर है जो जिस तरह से भी सही लेकिन ट्रांजैक्शन उसकी हुई है, तो मेरे ख्याल में अब चीजें जो सी हैं वो डे बाय डे और ज्यादा अच्छे तरीके के साथ जो है वो पनपेंगी और चलेंगी और वी आर लुकिंग फॉरवर्ड फॉर द बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तान। दैट इज एक्सेलेंट। मैं चाहती हूँ एक और टॉपिक की तरफ आए, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आज सुप्रीम कोर्ट ने एक बड़ा अहम फैसला किया है और क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज इस चीज को भुगत चुकी है इसलिए ये अहम है। आज सुप्रीम कोर्ट से जाली अकाउंट्स के मद में जो ट्रांजैक्शंस हुई हैं उसके हवाले से एक जेआईटी तशकील दे दी है जिसमें जो जेआईटी दो हर 15 दिन बाद चीफ जस्टिस को सुप्रीम कोर्ट में इन 35 अरब की मनी लॉन्ड्रिंग का बताएगी, जवाब भी देगी, और उसके साथ साथ उन्होंने ये कहा है कि जो तहकीकाती टीम होगी, तशकील जो दी गई है उसकी और सिक्योरिटी रेंजर्स फराम करेगी। जल साहब, अब आप इस अगली जेआईटी को किस तरह देखते हैं क्योंकि हमने पानामा की जेआईटी को तो ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे फॉलो किया, ये केस दोष सब जुडिस है, हम इस पे एब्सोल्यूट कमेंट नहीं कर सकते, ये मना किया गया है, लेकिन आप समझते हैं कि मुल्क की लूटी हुई दौलत लाने का ये भी एक जरिया बन सकता है? जैस्मिन, थैंक यू। देखिए, इसमें एक दो बातें बहुत अच्छी हैं। पहली बात यह है कि इसको बैकिंग है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की, तो इसमें आप किसी किस्म का पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का जो कार्ड यूजुअली खेला जाता है वो कार्ड नहीं खेला जा सकता जी। दूसरी बात यह है कि जी उसी तरह एक ब्रॉड बेस्ड होगी जिसमें एक्सपर्टीज शामिल होंगी मुख्तलिफ अदारों की फॉर व्हाइट कॉलर क्राइम और इन जो बैंकिंग फ्रॉड या ये जो ट्रांजेक्शन हुई हैं इसमें, जब तक एक वसीउल बुनियाद टीम इसकी तहकीकात न करे उस वक्त तक हकायक सामने नहीं आ सकेंगे। तो उस लिहाज से भी ये एक बहुत अच्छी बात है कि एक तो एक महकमे बजाते खुद वॉचडॉग का काम करेंगे एक दूसरे के लिए और दूसरा एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करेंगे, अगर किसी एक अदारे की डेफिशिएंसी है तो दूसरा उसको कॉम्प्लीमेंट कर देगा। और तीसरी बात यह है कि इनको तहफुज देने का जो फैसला किया गया है वो भी बड़ा दुरुस्त है क्योंकि पिछली दफा भी कुछ थ्रेट्स आई थी उन आदमियों को जो तहकीकात कर रहे थे, और अब चूंकि उन्होंने सिंध में भी जाना है और बहुत सारे बैंक से भी राबता करना है, इसकी बेस बहुत ब्रॉड होगा, तो इसमें उन्हें तहफुज की जरूरत है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने अभी से रेंजर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी का तयन कर दिया गया है। तो इन तीन चीजों की वजह से मेरे ख्याल में क्राइम बस्टिंग में और पर्टिकुलरली जो मनी लॉन्ड्रिंग और बैंकिंग फ्रॉड है उसकी तरफ ये एक अहम कदम होगा और ये पहली वो इब्तिदा होगी और इसके बाद और भी बहुत सारे लोग इसकी गिरफ्त में आएंगे और ये मुल्क के लिए बहुत अच्छा है। एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक के बाद आप नजीब हारून साहब इस पे जरूर कमेंट कीजिएगा। आज काबीना ने बड़ा अहम एक फैसला किया, एक टास्क फोर्स तश्कील दे दी गई है जो चोरी हुआ पैसा मुल्क में वापस लाएगी।
वेलकम बैक। नजीब हारून साहब, बैरून मुल्क असासों की वापसी के लिए टास्क फोर्स तश्कील दे दी गई है, और जो तरीके इंसाफ का जो सफर था वो चाहे रोडों पर हो, धरने पे हो, मीटिंग्स में हो, जलसों में हो, आप लोगों ने एक ही नारा लगाया कि करप्शन को खत्म करना है और मुल्क की लुटी हुई दौलत लेके आना है। अच्छा, ये बात मैं आपको बताऊं कि ये इसी किस्म की कुछ बात परवेज मुशर्रफ ने भी की थी, अगर आपको याद हो, और उन्होंने अपना एक एजेंडा भी दिया था और सबकी नजरें इस पे थीं कि ये क्या करेंगे, लेकिन उसके बाद वो बिल्कुल फिजल आउट हो गया। पॉलिटिकल विल नहीं थी। ओके, लेट्स से विल नहीं थी। अब मैं ये पूछना चाहती हूँ, आपकी हुकूमत की कितनी विल है, किस किस की चीखें निकलेंगी, और दूसरे ममालिक से किस तरह आप लोग असासों का ये तखमीना लगवाएंगे और किस तरह वापस लाएंगे? देखिए, इसमें पहली बात कि चीखें जिसकी भी निकल जाएं, इस वक्त तो पाकिस्तानियों की चीखें निकली हुई है ना। ये तो ठीक। अगर पीने का पानी नहीं है, बिजली नहीं है, कचरा नहीं है, एम्प्लॉयमेंट नहीं है, मैं कह रहा हूँ कचरे उठाने वाला नहीं है, तो चीखें तो इस वक्त पाकिस्तानियों की चीखें बंद हो जाएं, सबकी, मेरी भी चीख निकल जाए, आपकी भी निकल जाए, ठीक है ना। ये कुर्बानी देनी पड़ेगी, बिल्कुल, हम दे दें, ये नस्ल दे दे जो आज इंचार्ज है, इसकी अगली नस्ल देगी, हम क्यों ना दे दें। तो पहला बात, दूसरी बात ये कि जो पीटीआई दो महाज हैं, एक ये कि जो लुट गया, जो चला गया, उसके पीछे भी जाना है, क्योंकि वो भी हक हलाल की पाकिस्तानियों की दौलत थी कि हमारा मुल्क जिस जगह खड़ा हुआ है, कर्जदार, गरीब और जितने मसाइल का शिकार, और इस वक्त जो लोन्स की हालत है माशी, तो उसके पीछे भी जाना है, और उसके लिए जो टास्क फोर्स अपना होमवर्क करेगी, वी हैव बेस्ट एक्सपर्ट्स हियर एंड आउटसाइड आल्सो, सारे पाकिस्तानी लॉयर्स को जो वहां पर बाहर हैं। लेकिन नजीब हारून साहब, दूसरे मुमालिक के साथ क्या हमारे इस तरह के कोई ये एक्स्ट्रॉर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस हैं, क्योंकि पाकिस्तान की जो इस वक्त डेट है, जो चीजें हैं, द वर्ल्ड विल हैव टू रिस्पॉन्ड। सबसे पहले मैंने कहा ना कि हमने अपनी इज्जत करनी है, फिर बाकियों से करवानी है, अपने चोर पकड़ने, ये नहीं करना कि ये मुझे प्यारा है, वो आपको प्यारा है। जब पाकिस्तान की चोरी पकड़ी जाएगी, दैट मनी हैज टू कम बैक, वी हैव टू गो आफ्टर इट, इंटरनेशनल जो भी लॉज हैं उन्हीं के मुताबिक होगा। और ये जो जीआईटी है, देखिए, क्योंकि वाइट कॉलर क्राइम साइंस बनी हुई है दुनिया में, आज से नहीं, शाहरान और मार्कोस के जमाने से, बल्कि वो शाह फारूक के जमाने से, उससे भी पहले। सो इसमें वी नीड द बेस्ट ब्रेन, द बेस्ट पाकिस्तानी, जो फॉरेंसिक्स को जो ट्रेल करें, क्योंकि ये जो अकाउंट्स हैं, ये ट्रेवल करना है, ये तरीका वारदात है ना, क्योंकि एक चीज तय है जिस पे कोई पाकिस्तानी, लेयर्ड अकाउंट्स होते हैं, लेयर्ड अकाउंट्स है, और आप पर्दों के पीछे और पीछे, तो फाइनली ये जो कुछ पनामा ने हर चीज खोल के रख दी, तूफान मचा दिया, और ये जो अकाउंट्स, क्योंकि क्या होता है कि कोई भी क्रिमिनल हो, क्योंकि जब आसानी से वो वारदात होती रही ना, तो मे बी दे केप्ट डूइंग इट, एंड नाउ आप उसमें बैंकर्स इन्वॉल्व हैं पाकिस्तानी, ठीक है ना, उसके अंदर पाकिस्तानी बिजनेसमैन इन्वॉल्व हैं, तो वी हैव टू टेक देम टू टास्क, और जेआईटी को फंक्शन करना है, और पाकिस्तान के लोगों को पूरे आयन अली की केस में वो कस्टम वाला मार दिया गया। तो मैं ये कह रहा हूँ कि ये देखना है कि अगर ऐसा कोई चीज हो तो उसको पूरा प्रोटेक्ट करना है, वो तो वजीर आजम, बिकॉज माफियाज आर रूथलेस। देखिए, अभी जो हमारी वजीर आजम से भी मुलाकात हुई थी ना, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी की मीडिया से ज्यादा रिक्वेस्ट करता हूँ और आवाम से, ये मेरा दो मैसेजेस हैं, एक वो ओवरसीज पाकिस्तानी के लिए कैंपेन लॉन्च करना चाहते हैं तो उसमें उनकी मदद की जाए, दूसरा उन्होंने कहा कि अब जब ये एहतसाब कड़ा होगा और हम लुटी हुई मुल्क की दौलत वापस लाने की कोशिश करेंगे तो लोगों की चीखें निकलेंगी और जमहूरियत फौरन खतरे में आ जाएगी। तो रुमीना साहिबा, आप इस इसमें एक कमेंट आपकी इजाजत से कि देखिए, जब आप पे बुरा वक्त आता है, सख्ती आती है किसी मुल्क, तो आप अपनी फैमिली सिल्वरवेयर के पीछे जाते हैं ना, कि जो आपकी सेविंग्स हैं, जो चीज है, तो ये ओवरसीज पाकिस्तानी वो असासा हैं फॉर इयर्स ऑल टुगेदर, 70s 80s 90s, जो पाकिस्तानी बाहर गए, आज उन्होंने दौलत भी कमाई, इज्जत भी कमाई, एंड ट्रेनिंग भी उनके पास है, और उनको यानी मेंटली दे आर इन्वॉल्व, वो जनरेशन अभी अलाइव है जिसने माइग्रेशन की, दे वांट टू कम बैक, और पाकिस्तान ने और हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर को अगर एस्टेब्लिश कर लिया, आई प्रॉमिस यू कि चाइना को ओवरसीज चाइनीज ने टर्न अराउंड किया था, इंडिया को ओवरसीज इंडियंस ने टर्न अराउंड किया, जब वो वापस आए, और जिस दिन और शुरू हो गया, रोज मुझसे पाकिस्तानी जो कनाडा, अमेरिका, आज कुछ सिंगापुर से थे लोग,
टू दे आर कॉन्ट्रैक्टिंग और दे आर वांटिंग टू कम बैक। अपने मुल्क से बाहर रहना चाहता है, मजबूरी के हालात में लोग भागे हैं यहाँ से। रुमीना साहिबा, आपको क्या लगता है कि ये जो कड़ा एहतसाब होगा आज? देखिए, वैसे नैब ने ना दो तीन लोगों के नाम लिए हैं, तीन के तो मैं बता देती हूँ। एक तो तहरीके इंसाफ के अपने परवेज खटक साहब के हवाले से उन्होंने इंक्वायरी का कहा है कि आगाज किया जाए, और दूसरा उन्होंने ये कहा है कि वसीम अख्तर कराची के जो मेयर है उनका, और पीपल्स पार्टी के आगा सिराज दुरानी साहब का। तो नैब ने भी फैसला ये कर लिया है। अब बाबर अवान साहब ने तो बड़ेपन में रेजिग्नेशन दे दिया, हमें नहीं पता कि नैब की इंक्वायरी शुरू होती है तो परवेज खटक साहब का क्या स्टांस होगा। पर रुमीना साहिबा, इस चीज को आप किस तरह देखती हैं? पहली बात तो ये कि जाहिर सी बात है कि ये जो भी जेआईटी बनने जा रही है और जो जिन नामों का आपने जिक्र किया, तो मैं समझती हूँ कि एहतसाब तो सबका होना है और हमारा जो चूंकि ऑलरेडी शुरू हो चुका हुआ है और सिलसिला चल रहा है, तो मैं समझती हूँ कि एक अच्छा इकदाम है। क्योंकि पहले एक चीज बड़ी वाजह नजर आती थी कि पोलिटिकल एक ही शायद पार्टी की जो को विक्टिम बनाया, और अब जैसे जैसे चीजें खुल रही हैं चीजें आएंगी। और कोई भी पाकिस्तानी हो जैस्मिन, अगर चीजें पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हो रही है तो कौन उससे मुनकर होगा? और रही बात ओवरसीज पाकिस्तानियों की या इस कड़े एहतसाब की, तो मैं समझती हूँ कि ओवरसीज पाकिस्तानी, क्योंकि अब तो पाकिस्तान में जैसे मोहतरम ने फरमाया कि हालात बेहतर हों, तो अब तो हालात बहुत ज्यादा बेहतर हैं और टूरिस्ट जो है वो आना शुरू हो गए। अगर सवात वगैरह में हम देखें और मुख्तलिफ जगहों पर, तो टूरिज्म का भी जो है वो आगाज पिछले इलेक्शन से पहले जो है वो शुरू हो चुका हुआ था, उसका जो रिवाइवल है वो हो गया। तो मैं समझती हूँ कि बहुत खुश आएंगे। नहीं कोई ऐसा मसला नहीं, बात यह कि मैं ये समझती हूँ कि जिस किसी का भी एहतसाब होगा ये पाकिस्तान की बेहतरी की बात है, और मैं नहीं समझती कि इसमें किसी को भी जमहूरियत को खतरे में डालने की बात है। क्योंकि अगर जमहूरियत को खतरे में डालना होता तो ऑपोजिशन तमाम जो है वो उस स्टांस पे आ जाती कि जी हम पार्लियामेंट में नहीं आते, तो सब लोग पार्लियामेंट के अंदर मौजूद है और इंशाल्लाह जमहूरियत को कोई खतरा कहीं पर भी नहीं होगा, क्योंकि जो भी होगा वो जमहूरियत के लिए होगा। मेरे दिमाग में एक सवाल आता है और इसी वजह से आप लोगों का मुत्तहिदा इत्तेहाद भी टूटा। जब 2013 में आप लोगों को इतना बड़ा मैंडेट मिला, और उससे पहले कि मैं आपके इलेक्शंस के, मेरे पास सारी साउंड बाइट्स और वादे और सब कुछ मौजूद हैं, और नजीब साहब भी वाकिफ होंगे, जन साहब भी फॉलो करते रहे हैं पाकिस्तानी सियासत को, इतने अरसे से देख रहे हैं, आप लोगों के सबसे बड़े नारे ये थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मुल्क का दिवालिया कर दिया, लूट लिया, बैंकों को लूट लिया, मुल्क को लूट लिया, सारा पैसा निकाल के लाएंगे, इनको सड़कों पे घसीटेंगे, पता नहीं क्या क्या करेंगे। चले वो तो मैं मानती हूं सियासी नारे हो सकते हैं, लेकिन मुल्क की लूटी हुई दौलत वापस लाने के लिए आप लोगों ने कुछ क्यों नहीं किया? देखिए, सबसे पहली बात तो है कि जैस्मिन ये नारे नहीं हो सकते, लेकिन सर्कमस्टांसेस बहुत ज्यादा देखने की जरूरत है, ठीक है, इसलिए आप इनकार नहीं कर सकते। क्योंकि हमारे टाइम पे काफी सारी मुश्किलात किस किस तरह से रही, हमने तो बारहा कहा कि तमाम ऑपोजिशन को सबको मिलकर जमात पार्लियामान के अंदर आके चीजों को काम करना है। देखिये, अगर हम बात करें ऑपोजिशन की ही बात करें जैस्मिन, तो आप में से कोई भी इस चीज से मुनकर नहीं हो सकता कि ऑपोजिशन का प्रेशर किन किन चीजों पर बिल्डअप हो सकता है, साथ मिलकर चलने की जरूरत है। अगर आप कानून साजी की बात करते हैं तो आपको सेनेट में भी बहुत सारी जरूरत पड़ती है ऑपोजिशन की, आपको पार्लियामान में भी जरूरत पड़ती है। तो मैं समझती हूं कि ये तमाम चीजें, ऐसे कहना कि हमने कुछ नहीं किया, बहुत सारी चीजें हुई, लेकिन सर्कमस्टांसेस बहुत ज्यादा डिफरेंट थे। जैसे तब दहशतगर्दी अरूज पे थी, मुख्तलिफ और चीजों के क्राइसिस थे, तो हम ये नहीं कह सकते कि कुछ नहीं किया गया, कोशिश जरूर की गई है। लेकिन अगर कोशिश को सही, स्विस बैंकों का वादा किया था कि 60 बिलियन पाउंड वहां पड़े हुए, तो वो क्यों नहीं पूरा किया गया, वो क्यों नहीं कोशिश की? देखिए, हम वो वादा अगर चले तब वफा नहीं हो सका, तो अब देखते हैं अब वाले वादे जो है, इंशाल्लाह खुदा करे कि मेरे मुल्क के लिए ये वादे वफा हो जाएं। जल साहब, आप कमेंट कीजिए इस पे, आपको क्या लगता है ये वादा वफा होगा? बिकॉज हमने ये नारा मुशर्रफ के दौर में सुना, उसके बाद हमने पोलिटिकल कैंपेनिंग में सुना, बट कोई भी इस पे कामयाब नहीं हो सका। जस्मीन, यू हैव सेड इट ऑल, रियलिटी ये है कि नन ऑफ देम हैड द विल टू डू इट। ठीक, प्रेसिडेंट मुशर्रफ उस वक्त अपने जो कॉन्स्टिट्यूशनल लेजिटिमेसी ढूंढ रहे थे, और वो अपने एक्ट को लेजिटिमाइज करने के लिए और अपनी हुकूमत को लेजिटिमाइज करने के लिए कंप्रोमाइजेज पे मजबूर थे। फिर जब जरदारी साहब आए, तो जरदारी साहब किस मुंह से किसका एहतसाब करते? खुद उनके लिए ही हैड अ नंबर ऑफ स्केलेटन्स इन हिज क्लोजेट। और अब उसके बाद नवाज शरीफ साहब और इनके भाई साहब जो थे, 102 जायदादें तो सिर्फ बरतानिया में हैं,
और जो ओवरसीज कंपनीज खोली हुई है उनके ट्रायल अभी इस वक्त अदालत में हो रहे हैं, तो नन ऑफ देम हैड दैट पोजीशन, मॉरल पोजीशन ऐसी नहीं थी कि वो किसी के एहतसाब करते, जिसकी वजह से पॉलिटिकल लैक ऑफ विल नजर आती थी। लेकिन मौजूदा हुकूमत जो हेड कर रहे हैं इमरान खान साहब, इनका पोजीशन एंटायरली डिफरेंट है। ही हैज नथिंग टू हाइड, ही इज द लेजिटिमेट प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, ही इज द वन हु हैज मेड अ कमिटमेंट। और देखें आज उनकी हुकूमत को जो हम प्रोवर्बियल कहते हैं ना, जुमा जुमा आठ दिन नहीं हुए, अभी तक 18 सितंबर नहीं आया जी, 30 दिन भी नहीं हुए exactly. लेकिन उन्होंने ये एसेट रिकवरी टास्क फोर्स बना दी है और इसको टास्क भी कर दिया है कि आप जितने स्टोलन एसेट्स हैं उनको लाने के लिए अगर कानून साजी करनी है तो उस पर भी काम शुरू हो चुका है। अगर हमने दूसरे मुल्कों के साथ मुआहदे करने हैं तो उसकी बात भी करें, अगर हमने रिपेट्रिएशन या उस तरह के मुआहदे करने हैं कि हम उन बंदों को वापस ला सकें जिनको लाना है, तो वो मुआहदे भी किए जाएंगे। और फिर जो इस वक्त दुनिया में कानून बन चुके हैं मनी लॉन्ड्रिंग के अगेंस्ट, और जो अभी 1 सितंबर से लागू हो गया कानून, अब वर्ल्ड ही तमाम मुल्क रिस्पॉन्सिबल हैं हुकूमत के साथ तावन करने के। yes. उनकी जिम्मेदारी है कि वो एसेट्स को शेयर करेंगे, तो एमिरेट्स को ऑलरेडी लेटर लिख दिया जा चुका है। तो अगर हमारे इन सियासी ज़ुआमा के अरबों की प्रॉपर्टीज है एमिरेट्स में और अरबों की प्रॉपर्टीज है यूके और ओवरसीज जो और बहुत सारे कंट्रीज हैं, अमेरिका है, फ्रांस है, सब में, तो उसकी इंफॉर्मेशन लेके तहकीकात एक बहुत अच्छी इब्तदा है। एंड एज फॉर एज आई नो अ लिटिल, इमरान खान साहब को पूरी कौम जानती है कि ही इज द वन हु इज नॉट गोइंग टू बज एन इंच। वो न पीछे हटेंगे न कॉम्प्रोमाइज करेंगे, क्योंकि उनकी सियासत ही एक नारे पे बेस्ड है कि इस मुल्क में इंसाफ होगा हर एक के साथ। और अभी आखिरी बात देखिए, इस वक्त अलीम खान के खिलाफ, अलीम खान के खिलाफ नैब काम कर रही है, चौधरी बरादरान के खिलाफ काम कर रही है, आज डिफेंस मिनिस्टर के खिलाफ भी इंक्वायरी शुरू हो गई है, इनके जो एमक्यूएम के शराकत दार हैं हुकूमत में, जो कोलिशन पार्टनर्स हैं उधर, वसीम अख्तर के खिलाफ शुरू हो चुकी है, पीपल्स पार्टी और नून के खिलाफ भी हो रही है। तो नोबडी इज बीइंग स्टैंड है, एक दफा सर्टन हो गई तो पाकिस्तान को शायद उसको मशरूत जो लोन्स उतारने हैं, क्योंकि वो पाकिस्तानी दौलत है जो यहाँ लगी नहीं बाहर चली गई। वेरी गुड पॉइंट, इस पे काम हो सकता है, एक्चुअली काम हो सकता है, वी हैव टू लुक इनटू द डिटेल्स। यू शुड गो एंड गिव दिस, यू आर अ मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली, आपको टास्क फोर्स को ये बात देनी चाहिए, दिस इज क्वाइट पॉसिबल। आई हैव टू क्लोज द शो बिकॉज वक्त खत्म हुआ जाता है। थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे गेस्ट का। नाजरीन आपसे फिर मुलाकात होगी, कल का शो आपने जरूर देखना है, इट्स बेस्ड ऑन दिफाए पाकिस्तान के दिन पर हमने किया है, एंड वी स्पेंड द होल डे विद पाकिस्तान एयरफोर्स। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।